गाइस कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। वेलकम करता हूँ मैं अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज हम जिस टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं वो है कि आप कोई भी न्यू ऑपरेटिंग सिस्टम या न्यू विंडो करते हैं तो उसके बाद आपको नो साउंड वाला इशू देखने को मिलता है। तो ये एक सीरियस इशू होता है जिसको आपको सॉल्व करना नहीं आता और आप किसी शॉप वाले के पास चले जाते हैं और वहाँ पैसे भरते हैं। तो उसका आज आपको सिंपल सा सोल्यूशन बताऊंगा। आपने जस्ट एक फाइल डाउनलोड करनी है और उसको इंस्टॉल करेंगे तो आपका ये इशू सॉल्व हो जाएगा। तो चलें अभी चलते हैं लैपटॉप स्क्रीन की तरफ और मैं आपको समझाता हूँ कि आपने ये इशू कैसे सॉल्व करना है। तो गाइस ये आ गया हम अपने लैपटॉप स्क्रीन की तरफ। आपके पास जो भी ब्राउज़र है वो ओपन कर लें। मेरे पास क्रोम है तो मैं उसको ओपन कर लेता हूँ और यहाँ टाइप करता हूँ गूगल। आपने यहाँ टाइप करना है रियल टेक और इसको सर्च कर देना है। और ये देखें डाउनलोड रियल टेक। यहाँ पर अगर आप क्लिक करते हैं उसके बाद ये देखें ये रियल टेक पीसी GOB 2.5 गेमिंग फैमिली कंट्रोलर। तो इसमें ये साउंड्स वगैरह हैं जो आप डाउनलोड कर सकते हैं अपने पीसी के लिए। और भी मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे जिसमें लिस्ट बनी हुई है पूरी की पूरी। आप बस अपना ऑपरेटिंग सिस्टम दिखा के उसमें से डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये देखें ये एक पूरी लिस्ट बनी हुई है। यहाँ पर अगर मैं जूम करके दिखाऊँ आपको तो आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है 32 GB विस्टा विंडो 7 विंडो 8 एंड विंडो 7 विंडो 11 विंडो 10 ड्राइवर उसके लिए हैं। और नीचे है 64 बिट के लिए है। उसके पास विस्टा है। हर ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए यहाँ पर ड्राइवर मौजूद है। आपने सिंपली क्या करना है, अगर ये आपका है तो आपने यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर मेरा एरो है और उसके बाद एक्सेप्ट करके इसको डाउनलोड पे लगा देना। ये देखिए डाउनलोड दी फाइल करेंगे उसके बाद डाउनलोड हो जाएगी। उसको सिंपल आपने इंस्टॉल करना है और रन कर देना है। रन के बाद वो आपको डिवाइस ऑटो डिटेक्ट करके उसमें आपको ऑडियो रन करके दे देगी। तो उम्मीद करता हूँ आपको टॉपिक समझ आ गया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।